दोस्तों, मौसम बदलने पर एक समस्या हर इंसान को देखने को मिलती है, उससे जूझना पड़ता है। आपके गले में खराश हो जाएगी, दुखन हो जाएगी, आपको खांसी नजला हो जाएगा। और ये एक आम सी बात है। अगर आप हिंदुस्तान में रहते हैं और जहां पर मौसम बदलता रहता है तो वहां पर ये कंडीशन सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलती है। जैसे उत्तर भारत के लोग हैं, जैसे हम भी हैं, तो यहां पर क्या होता है, सर्दियां आती हैं, फिर गर्मी आती है, बरसात भी आती है। तो ऐसे मौसम के जब बदलना होता है तो ऐसी कंडीशन में आपको ये दिक्कतें होती हैं। आप मेडिकल स्टोर पर जाते हैं, वहां से महंगे महंगे सिरप खरीद करके लाते हैं खांसी नजले बुखार के। यानी कि आपने 150 रुपए का ले लिया, 170 रुपए का ले लिया, 200 रुपए का ले लिया, महंगे से महंगे आप खरीदते हैं। लेकिन क्या होता है, वो काफी कॉस्टली होते हैं, हो सकता है उनसे आराम भी आपको ना पहुंचे। आज की वीडियो में मैं आपको एक सस्ता सा नुस्खा बताऊंगा, एक ऐसी टैबलेट बताऊंगा जो 2 रुपए से भी कम कीमत की है और इफेक्टिव रिजल्ट है। बात कीमत की भी नहीं है, बात है इफेक्टिव रिजल्ट की। इस वीडियो में बात करेंगे ग्रिलिंगटस BM टैबलेट के बारे में। काफी जानी मानी टैबलेट है, काफी इस्तेमाल की जाती है। और बात करें इसके अंदर क्या दवाई है, तो इसके अंदर टर्ब्यूटालिन 2.5 mg यानी 2.5 mg में और ब्रोमैक्सिन 8 mg में मिलती है। इस वीडियो में इस दवा की पूरी जानकारी मिलेगी, जैसे कि इसके वर्किंग क्या है, क्या इसके यूज है, क्या इसकी डोज है, क्या इसके साइड इफेक्ट है। पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। प्लीज वीडियो को स्किप ना करें ताकि कोई भी जानकारी आपसे मिस ना हो। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दिखाएं। चलते हैं और जान लेते हैं इस टैबलेट के बारे में कि ये कैसे काम करती है। दोस्तों, इसमें 2 साल्ट जैसे कि मैंने बताया, एक तो टर्ब्यूटालिन है और ब्रोमैक्सिन है। जो टर्ब्यूटालिन है वो ब्रोंकोडायलेटर्स क्लास की दवा है। आपके एयरवेज की मसल को ठीक करती है, रिलैक्स करती है, चौड़ा करती है, ताकि सांस लेने में आपको कोई दिक्कत नहीं होती है। और जो खांसी धसका सा उठता है आपको, वो भी नहीं रहता है। इसके अंदर दूसरी दवा है ब्रोमैक्सिन, जो कि म्यूकोलिटिक मेडिसिन है, ड्रग है, जो कि बलगम को पतला करने का काम करती है। अब उसे वो थूक करके आप बाहर निकाल सकते हैं, या फिर वो इतना पतला होता है कि मल के साथ भी वो बाहर निकल जाता है। क्योंकि जब तक वो बलगम चिपका रहेगा आपको खांसी उठती रहेगी, पसली चलने की दिक्कत रहेगी, सै सै की आवाज आपको देखने को सुनने को मिलेगी। तो ऐसी कंडीशन में ये काफी इफेक्टिव रिजल्ट देती है। अब जान लेते हैं क्या क्या इसके इस्तेमाल है, क्या क्या इसके प्रयोग है। दोस्तों, अगर आपको बलगम की दिक्कत है, यानी छाती में आपके बलगम जमा है, नाक से आपको बलगम आ रहा है, गले में खराश है, नाक जाम हो गई है, बिल्कुल जिसे ठस हो जाती है, सांस नहीं आ रहा है उसमें से, छाती में दर्द है, आपको यहां जकड़न सी महसूस दे रही है, या फिर कहीं कहीं देखा गया कि कुछ डॉक्टर इसको अस्थमा जैसी कंडीशन में भी, अस्थमा जैसी खांसी धसके में भी इसका प्रयोग करने की सलाह देते हैं। अब बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में। तो आपको ये 1 गोली सुबह, 1 गोली शाम गर्म पानी से लेनी होती है, खाना खाने के 1 घंटे बाद। या फिर कंडीशन अगर आपकी ज्यादा खराब है तो डॉक्टर आपको 1 गोली सुबह, 1 गोली दोपहर, 1 गोली शाम भी सजेस्ट कर सकते हैं। बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो आपको ब्लोटिंग की दिक्कत हो सकती है, पेट फूलने की दिक्कत हो सकती है, डायरिया आपको हो सकता है, यानी दस्त आपको लग सकते हैं, इनडाइजेशन यानी कब्ज की दिक्कत भी आपको हो सकती है। तो ये सारी चीजें इस वीडियो से संबंधित थी। अगर कोई जानकारी फिर भी आप इससे संबंधित चाहते हैं तो आप मैसेज कर सकते हैं कमेंट में जाकर के। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।